पैसे दो चीजों के होते हैं, एक होता है आपके टाइम का पैसा जो टिपिकली जॉब में मिलता है कि इतने घंटे आपने किया तो इतना पैसा आपको मिला। एक है स्किल का पैसा, जैसे कोई आपकी गाड़ी खराब हो गई, किसी के पास गाड़ी ठीक कराने के लिए, उसने 2 मिनट में ठीक कर दिया और बोला भाई 2000 रुपये। आपको कोई 2 मिनट के 2000 रुपये, तो अगर बंदा समझ वो तो क्या कहेगा, भाई तू खुद कर ले। कहता 2000 रुपये इस बात के नहीं है कि मैंने कितना टाइम लगाया, इसको 2 मिनट में ठीक करने के लिए मैंने अपनी जिंदगी के 20 साल लगाए, फिर 20 साल की जो मेरा एक्सपीरियंस है उसके पैसे।